क्या खर्राटे लेना मेहनत की निशानी हो सकता है? जी हाँ, जापान में खर्राटे लेना बुरा नहीं माना जाता, बल्कि इसे आपकी मेहनत का सबूत माना जाता है। सोचिए, आप सो रहे हैं और खर्राटे ले रहे हैं और लोग कह रहे हैं, वाह कितना मेहनती है। पॉज, चकल, विडंबना देखिए। जहां भारत में खर्राटे लेना एक शर्म की बात होती है, वहीं जापान में यह आपकी तारीफ का कारण बन सकता है। वहां अगर आप ऑफिस में काम करते करते सो जाते हैं और खर्राटे लेने लगते हैं, तो बॉस कहेंगे, यह तो अब तक सबसे मेहनती कर्मचारी है। पॉज, चकल। तो अगली बार अगर कोई आपको खर्राटे लेते हुए पकड़े तो कहिए, मैं जापान में होता तो मुझे प्रमोशन मिल जाता। पॉज, लैप। तो दोस्तों, क्या आप भी इस क्यूट सी जापानी परंपरा से इंप्रेस हुए? कमेंट में बताएं और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। पॉज, स्माइल।